हे गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। तो आज मैं आपको बताऊंगा जो ग्लाइकोडिन है, जो कि हमारी एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल कंपनी की है। इसमें जो हमारा साल्ट होता है डेक्स्ट्रोमेथाफन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरोफेनामाइन वैलिएट सिर्फ। इसमें जो हमारा डेक्स्ट्रोमेथाफन जो हमारा 10 mg होता है, और क्लोरोफेनामाइन जो हमारा 4 mg होता है, और डेक्स्ट्रोमेथाफन जो हमारा एंटीटसिव होता है, और क्लोरोफेनामाइन जो हमारा एंटी एलर्जिक होता है, जो कि हमारा कोल्ड एंड फ्लू में यूज़ की जाता है। और ये जो ग्लाइकोडिन कफ सिर्फ है हमारी, ये हमारी यूज़ की जाती है ड्राई कफ के लिए। फॉर मोर कंटेंट प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।